सब्सक्राइब कीजिए तुषार गुरु चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट कार वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तुषार और लेकर आया हूं आपके लिए एक नया वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग हमारी लेटेस्ट Hyundai वर्ना कार के अंदर लगाने वाले हैं इन्फिनिटी कंपनी का रेफरेंस कंपोनेंट स्पीकर्स। तो सबसे पहले आप ये देखिए, ये है हमारे पास में प्रीमस PR6510 320 वाट का कंपोनेंट स्पीकर जो कि इन्फिनिटी कंपनी का है, और इसे अभी हम लोग वर्ना कारी के फ्रंट 2 डोर्स में इंस्टॉल करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ्रंट साइड का जो डोर पैनल आप लोगों ने निकाल दिया है, और ये देखिए यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है ये क्रॉसओवर। पूरी वायरिंग यहाँ पर कपलर्स के थ्रू की गई है। ये हमारा ट्विटर स्पीकर्स जो कि यहाँ पर बढ़िया तरीके से इंस्टॉल किया है, और ये है हमारा भाई इन्फिनिटी का स्पीकर। तो आज भाई सारा इंस्टॉलेशन तो बताऊंगा ही, साथ में आपको इसका साउंड टेस्ट भी बताने वाला हूं। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा आखिरी तक। अभी यहाँ पर आप देख पाएंगे कि जो डोर्स पैनल को निकालने के बाद में दोनों ही साइड के जो डोर्स है उसमें हम लोगों ने इसका इंस्टॉलेशन कर दिया है। वायरिंग पूरी अंडरग्राउंड की है और वो आपको मेन स्टीरियो सिस्टम से कनेक्ट की है। अभी यहाँ पर देख पाएंगे कि ये जो हमारा ट्विटर स्पीकर है यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है। यदि आप चाहते हैं तो इसको आप डैशबोर्ड के पास भी इंस्टॉल करवा सकते हैं। यहाँ पर इंस्टॉल करवा लीजिए या डैशबोर्ड पे करवा लीजिए, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अभी हम लोग इसे यहाँ डोर के पास ही इंस्टॉल कर रहे हैं। इसके अलावा इसकी जो पूरी वायरिंग की गई है वो बहुत बढ़िया तरीके से की है। कोई भी वायर्स को उसमें कट नहीं किया गया है। इसमें स्कॉच क्लिप का इस्तेमाल किया गया है, कपलर्स का इस्तेमाल किया गया है, जिससे जो कंपनी के वायर्स हैं उसमें कोई भी प्रॉब्लम ना जाए, कटिंग ना हो, तो आपकी कंपनी की वारंटी भी लैप्स नहीं होती। यहाँ पर आप देख लीजिए सारे वायर्स को बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पर लगाया गया है। यहाँ से आप देख पाएंगे ये है हमारा क्रॉसओवर, और ये वायरिंग लाइन आप देख लीजिए भाई बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पर की गई है। ये हमारे ट्विटर्स हो गए, और ये हमारा स्पीकर जिसे रिंग के अंदर इंस्टॉल किया गया। और ये हमारी खूबसूरत गाड़ी Hyundai वर्ना, जिसका डैशबोर्ड आप देख पाएंगे ड्यूअल टोन कलर में आपको मिलता है, और बहुत प्यारी ये गाड़ी है भाई। तो चलिए सुनते हैं इसका साउंड टेस्ट। तो आप हेडफोन अपने कानों में लगा लीजिए।
दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।